الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة طور كي تفسير چل رہی ہے اور اس میں جن آیتوں تک ہم لوگ پہنچ چکے ہیں وہ آیت نمبر 20 ہے. آج ہم آیت نمبر 21 سے آگے بات کریں گے. اللہ حق کہنے اور حق سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو باتیں جن باتوں میں کمی بیشی ہو جائے اللہ ان کو ہمارے ذہن و دماغ سے محو بھی فرمائے اور اس کی اصلاح بھی فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهین وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم صدق الله العظيم. پچھلے ہفتے جو چار آیتیں تھیں جس میں متقین کا انعام بیان کیا گیا تھا، اور قرآن میں بہت جگہوں پر ہے، کہیں اختصار کے ساتھ ہے، کہیں تفصیلات ہیں، کہیں مختلف تفصیلات ہیں، تو اس میں ہم نے زیادہ متقی بندوں کے نسبت سے تھوڑا تفصیل زیادہ ذکر کی تھی. اس کے پیچھے مقصد یہ تھا کہ ہر مومن بندہ اپنے لیے بھی، اپنے آپ کو بھی تقوی کا حصے دار سمجھے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ ہر بندہ جس حد تک وہ تقوی کا عمل کر رہا ہے اس حد تک وہ اپنے اس عمل کے بارے میں تقوی کی امید رکھے. جو کام تقوی کا کیا ہے، جو کام اچھے کیے ہیں، ان کو اچھے کام سمجھ کے اللہ سے قبولیت کی امید رکھنا اور لگانا، اس کو رجا کہتے ہیں. تواضع میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ارے ہم گنہگار ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم گنہگار ہیں کہ مطلب واقعی ایک انسان اپنے اس دھوکے میں نہ رہے یا یہ اعلان نہ کرے کہ میں بہت تقوی والا ہوں اور میں غرے میں یا ریاکاری میں، اس کی نسبت سے یہ کہا جاتا ہے کہ میں گنہگار ہوں. لیکن جو عمل اس نے تقوی والا کیا ہے اس کو وہ تقوی والا سمجھے اور اس کو تقوی سمجھ کے اللہ سے قبولیت کی امید رکھے. لہذا ہمارے یہاں اس نہج پہ ذہن سازی نہیں ہوتی ہے. لہذا جو بزرگ حضرات یا جو ہمارے یہاں معاشرے میں نیک صلحاء ہیں، بے شک وہ صلحاء ہم ان کو ہمارے مشاہدے میں یہ بات ہے کہ وہ تقوی کا بہت اہتمام کرتے ہیں. تو جو بندہ جتنا زیادہ تقوی کا اہتمام کرتا ہے اس کی کوئی پرسنٹیج اسلام نے نہیں بتائی ہے کہ یہ متقی ہے، جو اتنی پرسنٹیج چاہیے مستقی کے لیے. جو زیادہ سے زیادہ تقوی اختیار کرنے والا ہے وہ تقوی میں اتنا بڑھا ہوا ہے. جو بندہ اپنے تقوی میں 5% ہے تو وہ 5% متقی ہے. تو وہ 5% متقی، آخر ہم جس کو متقی سمجھ رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی لیول ہے متقی سمجھنے کی کہ ہم نے جن کو متقی سمجھا ہوا ہے ان کے یہاں ان کے اعمال میں تقوی کا ریشیو جو ہے وہ 50% پلس ہے، 60 پلس ہے، 70 پلس ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہے. لہذا ایک بندہ جو اپنے اعمال میں 5% تقوی کا اعمال کا اہتمام کرتا ہے وہ 5% متقی ہے. جو 10% کرتا ہے وہ 10% متقی ہے. کیونکہ اللہ کے یہاں نظام یہ ہے کہ جس بندے نے اخلاص کے ساتھ جو عمل کیا اور اللہ سے قبولیت کی امید رکھے، بے شک اللہ قبول فرماتے ہیں. اللہ اعمال کو ریجیکٹ کرنے کا معیار نظام اللہ کے یہاں زیادہ نہیں ہے، اللہ کے یہاں قبولیت کا نظام زیادہ ہے. اللہ کے یہاں چھوٹے چھوٹے اعمال کو بہانہ بنا کے نجات دینے اور بخش دینے کا نظام زیادہ ہے. اسی کو اللہ نے فرمایا ہے وسعت رحمتی کل شیء، میری رحمت
हर शय के ऊपर वसी है, मेरी रहमत का साया हर शय पर है। लिहाजा ये मैं इस पर इसलिए ज्यादा बात कर रहा हूं कि हमने माशरे में आवाम में देखा है कि वो ये कहते हैं कि अरे जनाब वो तो औलिया अल्लाह है, तो औलिया अल्लाह हैं तो आप उनको अपने आप से अलग क्यों कर रहे हैं, आप भी उस दर्जे की विलायत हासिल करने की कोशिश करें। अगर उस दर्जे तक नहीं पहुंचे तो किसी ना किसी दर्जे में विलायत का काम करना है। हम अल्लाह से जिस दर्जे में मोहब्बत कर रहे हैं उस दर्जे में हम अल्लाह के वली हैं। एक बंदा बहुत मामूली दर्जे में अल्लाह से मोहब्बत करता है तो वो उस दर्जे में अल्लाह का वली है। अल्लाह के वली होने का क्या मतलब है? अल्लाह का दोस्त। अब अल्लाह की दोस्ती के नाम पर, अल्लाह की मोहब्बत के नाम पर वली के अंदर मोहब्बत का मफहूम शामिल है, इताअत का मफहूम शामिल है। लिहाजा उस नाम पर जो बंदा जितना काम करता है वो उस दर्जे में उसने उतने मार्क्स ले लिए हैं। अल्लाह से कबूलियत की उम्मीद रखना है। मैं ये हौसला दिलाने के लिए बात कर रहा हूं ताकि हम ये ना समझें कि मुत्तकियों का कोई अलग उनकी नस्ल है या उनका कोई अलग कोर्स है या उनकी कोई अलग वजाकता है, ये जहन वसी करने की कोशिश कर रहा। लिहाजा अल्लाह ताला बेशक अपने बंदे, हर बंदे से अल्लाह मोहब्बत करता है, हत्ता के अल्लाह इंसान इस दुनिया में जितने हैं उन सब से मोहब्बत करता है। अल्लाह हत्ता के काफिर है तो अल्लाह उससे भी मोहब्बत करता है। अब आपको बड़ा अजीब लगेगा यह जुमला। अब जाहिलियत के जमाने में जितने मक्के में जो कुफार या पूरी दुनिया में जो जाहिलियत फैली हुई थी बिलखुसूस अरब की सरजमीन पर, तो अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर भेजा और उनको जो नबी आप सल्लम को जो नबी बनाकर भेजा गया उसको उन्वान क्या दिया गया? वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। तो अब आप ये बताइए जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत बनाकर भेजा गया तो ये पहलू मोहब्बत का है या अजाब का है? तो पता क्या चला? अल्लाह इस दुनिया में तमाम इंसानों से पहला काम, पहला मरहला अल्लाह का बंदों के साथ ये कि मोहब्बत करता है। लिहाजा उस मोहब्बत के जुमरे में अल्लाह नबी भेजता है ताकि ये रास्ते पर आ जाए। अल्लाह ने मोहब्बत अपने बंदों से की जबी तो नबी भेजा कि ये बुरे अंजाम से बच जाएं। अब अगर वो ना माने, अल्लाह की तरफ से जब ये रहमत रहमत भेजी गई, अब उस रहमत की वो कदर ना करें और उस रहमत का तो तकाजा है उसको पूरा ना करें, उस रहमत की आवाज और पुकार पर लब्बैक ना कहें और उसके बाद फिर वो दूसरे पहलू पर जो रहमत के खिलाफ है उस पहलू की तरफ मायल हो जाएं और उसके खिलाफ जो दावत है रहमत से दूर करने वाले जो जो असबाब हैं उनको इख्तियार करें और उनके करीब हो जाएं, तो अब यहां से अल्लाह की मोहब्बत का सिलसिला खत्म होके वो अल्लाह के गजब और अल्लाह के अजाब के फैसले में तब्दील होता है। लिहाजा अल्लाह अपने बंदों से असलन मोहब्बत करता है तो अल्लाह बहाने ढूंढता है अपने बंदों को माफ करने की, नजात देने की। अल्लाह ताला हमें अल्लाह से ऐसी उम्मीद, पुख्ता उम्मीद नसीब फरमाए और अल्लाह अपने बंदों से जैसा गुमान करता है बंदा अपने रब से वैसा फैसला फरमाता है। हदीस में है, अना इंदा जन्ने अब्दी बी फजुन्नु बी खैरा, मैं अपने बंदे के फअहसिनु जन्न बिल्लाह, मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक फैसला करता हूँ, मेरे साथ वो रहमत की उम्मीद रखता है लिहाजा मैं अपने बंदे के साथ रहमत का मामला फरमाऊंगा, लिहाजा अल्लाह के साथ गुमान बहुत अच्छा रखो, अल्लाह से उम्मीदें बड़ी बड़ी लगाओ, अपने आप को देखकर नहीं अल्लाह की जात को देखकर। तो ये मैं तसव्वुर इसलिए इस मिजाज को बनाने की मतलब इस पर ज्यादा गुफ्तगू कर रहा हूं ताकि हमारा जहन हौसले वाला भी हो। बेशक खौफ वाली बातें भी हैं, खौफ की तालीमात भी हैं और मोमिन की शान ये है कि वो खौफ और रजा दोनों के बीच में रहे। लिहाजा तकवे के ऊपर हमने गुफ्तगू की थी और फिर भी आज हमने थोड़ा सा उस पर मजीद आज तमहीद में उसको जिक्र किया ताकि हमारा ये जहन बन जाए कि उससे फायदा ये होगा कि जिस दर्जे में हम तकवे अमल कर रहे हैं और उसको तकवा समझ के अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह मजीद तकवे के अमाल करने की का शौक भी पैदा होगा और उसकी तरफ रहनुमाई भी हासिल होगी। हम ये अमल तकवे का अल्हम्दुलिल्लाह। अब जाहिर सी बात, एक बंदा जब तकवे का अमल कर रहा है तो अगला कदम उसका क्या होगा?
मजीद तकवे में तरक्की का होगा या उसको छोड़ने का होगा? अगर कोई छोड़ेगा तो बदनसीब है, लेकिन जो बंदा अमल कर रहा है उसको अपने अमल के बारे में, उस अमल की हैसियत, उसकी कदर व कीमत, उसकी शान और उस पर जो अजर व सवाब है वो मालूम होना चाहिए। अल्लाह कितना खुश होता है वो मालूम होना चाहिए। लिहाजा हदीस में आता है कि सबसे ज्यादा जो आमाल, हदीस कुदसी है कि सबसे ज्यादा जो आमाल मुझे पसंद हैं वो हैं जो मैंने अपने बंदे पे फर्ज किए। अब पता क्या चला, ये हदीस बहुत मालूम होनी, मतलब इस हदीस पर हमारा जहन मरकूज होना चाहिए। इस हदीस में क्या कहा जा रहा है कि अल्लाह को जो आमाल बहुत महबूब हैं वो आमाल हैं जो अल्लाह ने फर्ज किए। लिहाजा फर्ज आमाल को इंसान इस तसव्वुर से अदा करे और उसको उसको उसकी मतलब उसको पूरा करे कि ये अल्लाह को बहुत पसंद है, तो इंसान जाहिर बात है उस अमल को करने के लिए। मिसाल के तौर पर आपका बच्चा कोई मिठाई या कोई चॉकलेट या कोई बाहर का कोई सामान बहुत पसंद करता है, तो आप जब जाते हैं तो आप भरे बाजार में उस सामान को उठाने की कोशिश करते हैं, मेरा बच्चा ये बहुत शौक से खाता है। आजकल तो एक जुमला हो ना, मेरे फलां का फेवरेट ये है, फलां का फेवरेट ये है, फलां का फेवरेट ये है। तो इस पूरे कायनात में अमाल के अंदर अल्लाह का फेवरेट फराइज है। जब हमें अपने बच्चों, अपने बीवी, अपने अहलिया, अपने वालदा, अपने अहलिया, अपने भाई बहन, इन सब के लिए उनके फेवरेट्स को प्रेफर करने की, तरजीह देने की जब आदत होती है, तो हम किस शौक से खरीदते भी हैं? हम शौक से, इसलिए उस हमारे खरीदने में भी शौक इसलिए पैदा हो जाता है कि हमारा बच्चा शौक से खाता है, हमारे घर में इसको शौक से खाया जाता है, हमारे घर के फला फला मेंबर इसको बहुत शौक से खाते हैं, तो खरीदते हुए भी हमें वो उस शौक की लज्जत महसूस होती है। क्यों? कि हमें उसके शौक का पता है। लिहाजा आप उमूमन किसी के लिए तोहफा ले जाना चाहते हैं तो आप कोशिश करते हैं मालूम करें कि उनका फेवरेट क्या है, वो किस चीज को ज्यादा पसंद करते हैं, तो आप कोशिश करते हैं वो फेवरेट चीज जो उनकी महबूब है वो उनको पेश करें। तो अब जब हमें अपने आमाल के बारे में ये मालूम हो कि अल्लाह को आमाल में सबसे ज्यादा वो आमाल पसंद हैं जो अल्लाह ने फर्ज किए हैं, अब हमें फर्ज आमाल की जब ये तफसील मालूम हो जाए तो क्या होगा, हम फर्ज को बहुत शौक से करेंगे क्योंकि अल्लाह को बहुत पसंद है। अब जब एक बंदा अल्लाह की मोहब्बत में उस अमल को उतने शौक से करेगा तो अब आप हम ये बताएं कि वो शौक बढ़ेगा या घटेगा? बढ़ेगा, फितरी बात है बढ़ेगा, ये उसूल है, ये नफ्सियात है, इसीलिए तो अल्लाह ने इसको जाहिर फरमाया, इसीलिए तो नबी की जबान के जरिए अल्लाह ने हम तक ये पैगाम पहुंचाया ताकि ये इजहार कि अल्लाह इसको बहुत पसंद करता है, इस बात का इजहार बंदों में शौक पैदा करेगा। लिहाजा ये बातें इसलिए बताई जाती हैं ताकि हम जब जो भी आमाल तकवे के करें तो उसको तकवा समझ के करें, ये तकवा है, ताकि जब तकवे की आयतें आए, जब इन्नल मुत्तकीन फी जन्नात वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वल आकिबतु लित तकवा, जब ये बातें आए तो हमारा भी कुछ शौक जागे और कुछ हमारे अंदर भी एक नया नई उमंग पैदा हो। असल में ये सारी मेहनत किस लिए है? इसीलिए है कि हमारा जहन मुसक्कफ और मुरतब हो जाए और हमारी सोच सक्कफ और मुरतब हो जाए। इसीलिए बगैर तस्कीफ और तरतीब के बाज़ हज़रात कहते हैं कि अरे हम तफसीर की मेहनत कर रहे हैं तो आप मना करते हैं, हम फला काम करते हैं तो मना करते हैं। वजह यह है कि बिखरे हुई हालत में काम सलीके से नहीं होगा, वक्त बहुत बर्बाद होगा, नतीजा कुछ नहीं हासिल होगा, तसल्ली होगी कि हम कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर मुसक्कफ और मुरतब तरीके से होगा तो फिर काम ज्यादा होगा, काम थोड़ा काम होगा और फायदा बहुत ज्यादा होगा। लिहाजा ये बातें इसलिए भी कही गई। अब आगे की जो आया जहां से मैं आगे बात शुरू कर रहा हूँ, आयत नंबर 21 सूरह तूर की है, वल्लदीना आमनु वत्तबअतहुम ज़ुर्रियतुहुम बिईमानिन अलहक़ना बिहिम ज़ुर्रियतहुम, और वो लोग जो ईमान वाले हैं, हमने अल्लाह ने उनके तकवे, उनके जन्नत का तज़किरा फरमाया। यहाँ पर अल्लाह उस आयतों के फौरन बाद, अल्लाह यहाँ पर मुत्तकी नहीं कह रहा है, गौर करें आप, वल्लदीना तक़ौ नहीं कह रहा है, अल्लाह कह रहा है वल्लदीना आमनु। पता क्या चला कि हर मोमिन के साथ तकवे का कुछ ना कुछ सिलसिला जुड़ा हुआ है। देखें आप, वल्लदीना आमनु, और वो लोग जो ईमान वाले हैं,
वत्तबअतहुम ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ, और वो लोग जो ईमान वाले हैं और उनकी जुर्रियत उनके नक्शे कदम पर ईमान के साथ हो, यानी उनके पीछे पीछे जो जुर्रियत आ रही है वो ईमान के साथ साथ उन्होंने अपने अपने आबाव अजदाद के नक्शे कदम पर रही ईमान के साथ. अलहकना बिहिम जुर्रियत, हम उनके साथ उनकी जुर्रियत को मिला देंगे. अलहकना मिला देंगे, बिहिम उनके साथ, जुर्रियत हम उनकी जुर्रियत को. अलहकना बिहिम जुर्रियत हम, वमा अलतना हम मिन अमलिहिम मिन शय, और उनके अमल में से हम कुछ कमी भी नहीं करेंगे, कुछ जाये भी नहीं होने देंगे. वमा अलतना हम मिन अमलिहिम मिन शय कुल्लु मरिइन बिमा कसब रहीन, हर बंदा हर इंसान रहन पे यानी गिरवी बंधा हुआ है अपने आमाल के साथ, यानी अपने आमाल के बदले गिरवी है, लिहाजा वो अपना अमल पेश करेगा तो अपनी जान छुड़ाएगा, यानी उसकी जान अमल के बदले गिरवी है, यानी अमल के नाम पर उसकी जान को गिरवी रखा गया है. क्या आपकी जान की नजात और उसको छुटकारा तभी मिलेगा जब आप आमाल लेकर आएंगे. कुल्लु मरिइन बिमा कसब रहीन, कानून तो ये है कि किसी के अमल से दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचेगा लेकिन फायदा पहुंचेगा, ये इस बात को यहाँ साफ किया गया है. फायदा ये पहुंचेगा कि माँ बाप ऊंचे दर्जे पर हैं और औलाद के कारनामे किरदार अच्छे नहीं है, उनका उनका अमली में दर्जा अच्छा नहीं रहा और अमली तौर पर उन्होंने तरक्की नहीं की, यानी अखलाक तक्वे अल्लाह की इबादत इताअत फरमाबरदारी में, तो उस मकाम तक नहीं पहुंच सके जहां तक वालिदैन ने जो मकाम वालिदैन ने को अल्लाह की तरफ से आता हुआ. तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि वालिदैन का जब दर्जा ऊंचा होगा तो जाहिर सी बात है वहां जाने के बाद भी, हदीस दोनों की मौजूद है कि वालिदैन भी अपने बच्चों के बारे में छानबीन करेंगे कि मेरे बच्चे कहाँ हैं, औलाद कहाँ है हमारी, कहाँ है बेटे पोते सब कहाँ हैं, किस हालत में हैं, वहां वो उसको इसकी फिक्र होगी. इसी तरह बच्चों को भी फिक्र होगी हमारे वालिदैन कहाँ हैं. तो अल्लाह का अजीब निजाम है, क्योंकि जन्नत में नेमत ही नेमत है, तो लिहाजा इस ताल्लुक से कोई दिल और इंसान के किसी भी एतबार से उसको तकलीफ पहुंचे ऐसा तसव्वुर जन्नत में नहीं है. लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन जब वालदेन का दर्जा बुलंद है तो इनके दर्जे को भी अल्लाह वालदेन के दर्जे में ऊंचे दर्जे पर पहुंचा देगा. अब सवाल ये पैदा होता है तो इनका इनको जब प्लस किया है तो उनका कुछ माइनस तो नहीं होगा, क्योंकि जब आप किसी को इक्वल करने जाएं, एक प्लस हो एक माइनस हो तो नीचे वाले को प्लस करना पड़ेगा, ऊपर वाले को माइनस करना पड़ेगा, तब वो इक्वल होगा. तो वो हमारे आजकल अकाउंट्स वाले अगर वो अकाउंट का दफ्तर लेकर वहां पहुंच गए और वो टेली और फला लेके वहां बैठ गए, फरिश्तों को अगर वो ऐप पकड़ा दी गई फिर तो हमारे बहुत सारे लोगों का नुकसान हो जाएगा, अल्लाह माफ करे. लेकिन वो वहां का हिसाब किताब दूसरा है, और वहां का हिसाब किताब तो इतना तेज है, इतनी जल्दी है, इन अल्लाह सरीउल हिसाब, ये हमारे कंप्यूटर की रफ्तार, हम ये समझ रहे हैं कि हम ये तरक्की करते जा रहे हैं और हमारी टेक्नोलॉजी से हम ये स्पीड क्या कहते हैं कि हासिल कर रहे हैं, अवेल कर रहे हैं. ये दरअसल अल्लाह की तरफ से कयामत के हिसाब किताब की और दीगर तमाम बेशुमार चीजों की रफ्तार कितनी ज्यादा होगी उसकी झलकियां दिखाई जा रही, जो हमें तरक्की की शक्ल में नजर आ रही. अल्लाह फरमा रहे हैं ना कि हम इंसानों को एक एक निशानी खोल के दिखाएंगे. अब जनाब आपने माइक्रोस्कोप बनाया, आपने ये चीज बनाया, माइक्रो कैमरा बनाया, ये किया वो किया, दुनिया जहान की चीजें आपने ईजाद कर ली और उसके जरिए आप कैमरे के साथ आप ऑपरेशन करते हैं, छोटे छोटे सुराख किए और जनाब आपने कैमरे की मदद से आपने वो सब कुछ कर लिया. ये अल्लाह अपनी निशानियां दिखा रहा है कि इसके जरिए आप एक एक चीज खोल कर देख लो. हार्ट सर्जरी या क्या कहते हैं कि दिल के ताल्लुक की जो तिब्बी तरक्की है, अब एक एक तरक्की कुछ चीजों को अल्लाह इंसान की सलाहियत में जितना है उसी तरह उसको तरक्की देता है और उतना ही अल्लाह उसको खोलता है. हर बदन के अंदर की चीज राज में ना रह जाए, अल्लाह ने ऑपरेशन के जरिए सब खोल खोल के दिखा दिया कि ये कोई राज की बात नहीं है कि आपने मान लिया कि दिल भी कोई चीज है और हाँ और ये भी कोई चीज है. बहरहाल ये पहले भी लोगों के इल्म में थी, लेकिन जो आज शक्लों आज अपने बिलमुशाफा फिजिकली आप देख रहे हैं ये सब क्या है, ये दरअसल अल्लाह की वो तमाम कुदरतें और आयतें और निशानियां खोल खोल कर दिखाई जा रही. लिहाजा वहां का हिसाब बिजली की तरह होगा, हम उसकी झलकियां यहां देख रहे हैं.
माइनस प्लस का हिसाब नहीं होगा, कुरान इसको साफ कर दे रहा है, कुल्लु मरिइन बिमा कसब रहीम, हर बंदा जो उसके पास है उसके साथ वो गिरवी रखा हुआ है, लिहाजा उसका उसके अमल में कोई कमी नहीं, उसके अजर में कोई कमी नहीं होगी। वो अमदद्दा हम बिफा किया, हम उनको मजीद उस नेमतों के साथ फलों के मजीद फलों के साथ भी उनकी जियाफत की जाएगी। वह अमदद्दा हम बिफा किया वलहमिन, और गोश्त के साथ मिम्मा यश्तहून, जो वो चाहे, जो उनकी ख्वाहिश हो, जो उनका फेवरेट हो। कुरान वहां भी फैमिली स्टेटस एंड फेवरेट, ये दो स्टैंडर्ड जो है वहां बहुत मेन है, यानी फैमिली स्टेटस जन्नत में सबसे पहले है। वज़व्वजना हम बिहूरिन, बीवियों का तस्करा बार बार आता है जन्नत के तस्करे में, बीवियों का तस्करा जरूर आता है बार बार। और जन्नतन तजरी तहतहा अनहार, नीचे से नहरें बह रही होंगी, वो बिल्कुल आसूदगी वाली सूरत हाल, यानी बहुत आला महल बनाए जाते हैं तो पानी को गुजार दिया गया, और आपने देखा होगा बड़े बड़े शाहों के जो महलात बनते थे तो उसमें पानी के गुजर को बहुत अहमियत दी जाती थी, चश्मों का गुजरना, बागात का होना, और अगल बगल में गार्डन होना। हमारे तो छोटे से गार्डन को मेंटेन करने में हमारा अच्छा खासा हिसाब किताब सीधा हो जाता है, वहां तो नाम ही गार्डन रखा है अल्लाह ने के, असल इतने इतना बड़ा गार्डन होगा और पूरा गार्डन ही गार्डन होगा आपका, जिसका नाम ही जन्नत दे दिया अल्लाह। लिहाजा लहमिम्मा यश्तहून, जिस चीज का गोश्त, ऊंट का खाना है, परिंदे का खाना है, आपको बहुत सारे साथी हमारे हिंदुस्तान वाले वहां खास तौर से माशाल्लाह, उनको शायद हर वक्त गाय के गोश्त की का ही नशा चढ़ा होगा, तो बस गाय का ही गोश्त खाओ, जो खाना है वो खाओ, किसी को ऊंट की पड़ी होगी, किसी को परिंदे की पड़ी होगी, वो आजकल के हमारे नौजवान बच्चे क्या कहते हैं कि उनको चिकन की पड़ी होगी, जैसे हमारे बच्चों को क्या लोगे बेटा, चिकन चिकन चिकन, ये बीमारियों का पुलंदा, चिकन बीमारी में पैदा हुआ, बीमारी में और बीमारियों से भरा हुआ चिकन। तो अब खैर, वलहमिम मिम्मा यश्तहून, यहाँ की ख्वाहिशात वहां साथ में नहीं जाएंगी, जन्नत का मिजाज, जन्नत का शौक शौक जन्नत के मुताबिक होगा। यतनाज़ऊना फीहा कअसन, आपस में वो जाम का दौर चला रहे होंगे। शराब जो है आमतौर से अकेले जो पी जाती है दुनिया में भी, उसमें वो लज्जत नहीं महसूस की जाती जब दौर चलाया जाए, जिसको आपने उर्दू की शायरी में मैं खाना और पैमाना बहुत सुना होगा, तो मैं खाने में जाके पी जाती है, मैं खाने में दौर चलता है, उसने कुछ बोला, उसने कुछ बोला, फिर वो एक कैफो मस्ती में एक खास आलम होता है जिसके चक्कर में लोग शराब पीते हैं, और जिस वजह से वो हराम की गई, वो सारी वो कैफियत हो जाती हैं जिसको कुरान आगे यहाँ जिक्र कर रहा है कि यतनाज़ऊना फीहा, दौर चलेगा आपस में एक दूसरे को, चलो भाई तुम लो तुम लो तुम लो, और ये मस्ती पैदा करने के लिए, ऐसा नहीं कि एक ही जन्नत में सारी टीम जमा हो जाएगी, वो अल्लाह का निजाम होगा वहां, बहरहाल ये निजाम तो होगा। यतनाज़ऊना फीहा कअसन, वहां जाम का दौर चलेगा, ला लगुन फीहा, और उस शराब में ना तो कोई लग बात होगी, या जन्नत में ना तो कोई लग वाली बात होगी, बाज़ उलमा ने शराब ही लिया इससे मुराद के उस शराब में ना तो कोई लग, यानी कोई उसकी वजह से कोई नुकसान, या जो यहाँ की शराब पीने से जो कैफियत होती है उस तरह की कोई नारवा कैफियत नहीं पैदा होगी, वला तअसीम, और ना वो गुनाह करवाने वाला मादा पैदा करता है। तअसीम का मतलब गुनहगार बनाना, तो ना तो खुद इंसान अपने तौर पर बकबक करेगा उल्टी बात, और ना उसके अंदर गुनाह करने का मादा पैदा करेगा ये शराब, यानी ये शराब पीने के बाद, जैसे यहाँ शराब पीने के बाद दुनिया में इंसान लगबकता है, खुद अपने आप में गलत हरकतें करता है, या दूसरों के साथ गुनाह करने गुनहगार बनने का मादा पैदा होता है उसके अंदर, मुख्तलिफ शक्लों में कत्ल कर देना, जिना करना, चोरी करना, गाली गलौज, बहुत सारी बातें, लोगों के इज्जत आबरू में बातें करना, जो भी गुनाह पैदा करने वाली, गुनाह करने की कैफियत पैदा करने जो है यहाँ की शराब का की खसलत है। लिहाजा वहां की शराब में ये सब बातें कुछ नहीं होती, कोई शराब, बस शराब से एक मस्ती जरूर पैदा होगी, जिस मस्ती के लिए वो शराब पियेंगे, शराब पानी नहीं है, ये बात याद रखें। कुरान जब बार बार कह रहा है फिहा अनहारु मिम्मा, सूरह मोहम्मद में पानी की नहर होगी, शराब की नहर होगी, दूध की नहर होगी और शहद की नहर होगी,
तो जब पानी और शराब को अलग बयान किया जा रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पानी और शराब बराबर हो, नहीं, पानी पानी के मकसद से पिया जाएगा और शराब शराब के मकसद से, लेकिन शराब के जो मनफी और जो नापसंदीदा कैफियत शराब पीने से जो दुनिया में पैदा होती है वो नहीं होगी। जैसे यहाँ के शराब से पेशाब बहुत निकलता है और मैदे को नुकसान पहुंचाता है, लिहाजा नशा ऐसा छाता है कि इंसान अपने होश से गायब हो जाता है, ये सारी चीजें वहां नहीं। ला लगुन फीहा वला तासीम वयतूफु अलैहिम गिलमानुन लहुम कअन्नहुम लुलुम, और उनके सामने उनकी खिदमत के लिए गर्दिश कर रहे होंगे और मुस्तकिल हरकत में होंगे गिलमान, नौजवान लड़के, यानी कम उम्र वाले। कम उम्र से मुराद गिलमान कहते हैं जब इंसान बुलूग के करीब जो हो जाए उस उम्र को गिलमान कहते हैं। वयतूफु अलैहिम गिलमान लहुम उनके, अच्छा हर ऐसा नहीं है कि वो किसी एक कंपनी का कॉन्टेक्ट दे दिया कैटरिंग वाले को और इसको उसको, तो कभी इधर ट्रांसफर हो रहा है कभी उधर ट्रांसफर हो रहा है। गिलमान लहुम उनके अपने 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 जन्नतियों के लिए खास अल्लाह की तरफ से तयशुदा टोली होगी एक नौजवान खादिमों की, कअन्नहुम लुलु मकनून, वो देखने में ऐसे होंगे जैसे छुपाया हुआ मोती के उसके ऊपर कोई धूल नहीं, कोई धब्बा नहीं, कोई दाग नहीं, कोई ऐब नहीं, कअन्नहुम लुलु मकनून, बिल्कुल साफ शफाफ और खूबसूरत मोती की तरह चमक रहे होंगे। लिहाजा दो मखलूक, एक तो हूरें होंगी जो इनास होंगी फीमेल, जिनसे अल्लाह जौजियत में अता फरमाएगा जो जन्नतियों को, बनी आदम की अजवाज के अलावा, और गिलमान ये लड़के होंगे, ये जेंट्स होंगे, मेल होंगे, ये खिदमत के लिए होंगे। तो दोनों जिन्स अल्लाह जन्नती की खिदमत में अल्लाह ने वहां रखा है, मेल और फीमेल दोनों, फीमेल बतौर अजवाज होंगी और जो मेल यानी लड़के होंगे नौम्र लड़के वो, लेकिन ये जन्नती मखलूक है, ये दुनिया के तरफ से नहीं जाएंगे। कअन्नहुम लुलु मकनून व अक़बल बअदुहुम अला बअदि यतसाअलून। अब आपको पता है जब इंसान फारिग हो और जब इंसान के जहन दिमाग पे कोई टेंशन ना हो तो गप्पे मारने में बहुत मजा आता है, लिहाजा आपस में एक दूसरे के सामने होंगे। व अक़बल बअदुहुम अला बअद, जन्नती आपस में एक दूसरे के सामने होकर ये तसाअलून सवाल जवाब में लग जाएंगे, यानी जिसे हम गपशप कहते हैं, अरे यार फला मौके पे ये हुआ था, अच्छा क्या क्या हमने दुनिया में किया और अल्लाह ने हमें जन्नत में पहुंचाया, यानी ये आपस में एक दूसरे से मुख्तलिफ बातों का सवाल जवाब चल रहा होगा। वा अक़बला बअदुहुम अला बअदि यतसाअलून क़ालू इन्ना कुन्ना क़ब्लु, और वो कह रहे होंगे, अल्लाह वहां के जुमले तक हमें यहाँ बयान करके बता रहा है कि वो कहेंगे इन्ना कुन्ना क़ब्लु, बेशक हम तो पहले फी अहलिना अपने घर वालों में अपने घर के अंदर मुशफिकीन खौफजदा थे कि पता नहीं क्या होगा आखिरत में, क्या आलम होगा। बेशक मोमिन को खौफजदा भी होना चाहिए कि पता नहीं क्या होगा, कहीं हम किसी गुनाह में पकड़े गए तो बस अल्लाह ही बचाने वाला है, ये खौफ होना चाहिए। और ये खौफ इंसान के जन्नत की तलब की वजह से भी पैदा होता है, क्यों कि उसको ये खौफ इसलिए होता है कि कहीं जन्नत में जाने से ना रह जाए, लिहाजा ये खौफ ईमान की कैफियत है। कबलु फी अहलिना मुशफिकीन, वो अपने दुनिया के खौफ को याद करेंगे, फी अहलिना मुशफिकीन खौफजदा थे, डरे हुए थे, फमन्नल्लाहु अलैना अल्लाह ने हमारे ऊपर एहसान किया, ववकाना अज़ाब अस्समूम और हमको जहन्नम के और आग के अजाब से बचा लिया, इन्ना कुन्ना मिन कबलु नदऊ, बेशक हम पहले अल्लाह को इस अल्लाह से हमें दुआएं करते थे, इन्ना कुन्ना मिन कबलु नदऊ, बेशक हम अल्लाह से ये दुआएं मांगते थे के अल्लाह जन्नत में दाखिल फरमा, ए अल्लाह जन्नत में दाखिल फरमा, ए अल्लाह बिला हिसाब व किताब जन्नत में दाखिल फरमा, ए अल्लाह जहन्नम के अजाब से बचा लेना, ए अल्लाह आखिरत की रुसवाई से बचा लेना, ए अल्लाह, यानी हम आप सब करते हैं अल्लाह ताला कबूल फरमाने वाला है, इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम, बेशक वो बर यानी जो बात कही जाए उसको पूरा करने वाला है, जो बात यानी अल्लाह ने जो बात की है अल्लाह उसको मुकम्मल पूरे तौर पर पूरा करने वाला है, रहीम और बड़ा रहम करने वाला है, इन्नहु हुवल बर्रुर रहीम। अल्लाह ताला हमें तकवा नसीब फरमाए और ईमान के अंदर हमारे हौसला नसीब फरमाए, शौक और मोहब्बत नसीब फरमाए और जन्नत का की उमंग अल्लाह ताला हमारे अंदर पैदा फरमाए और जहन्नम से बचने की फिक्र और जहन्नम के खौफ का हमें जहन्नम का खौफ नसीब फरमाए, ताकि इंसान खौफ और रजा दोनों की कैफियत में अपने ईमान को परवान चढ़ाए और अल्लाह हमें
आखिरत में अपने खास रहम और फजल से, रहमत और फजल से हमारे हमें हमारे लिए नजात का फैसला फरमाए। और फिर हम आखिर में दुआ करते हैं, अल्लाह हमें बिला हिसाब किताब जन्नत में जाने वाली जमात में शामिल फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।